हाय फ्रेंड, आज मैं बच्चों के लिए एक बहुत ही अच्छी कफ सिरप के बारे में बताऊंगा। चाहे वो किसी भी प्रकार की खांसी हो, या तो सूखी खांसी हो या बलगम वाली खांसी हो या एलर्जी टाइप की खांसी हो, इन सभी चीज़ों के लिए बहुत ही अच्छी है कफ सिरप मानी जाती है, जिसका नाम है कफ रेस्ट कफ सिरप। राल्सन कंपनी की आती है। इसे कैसे यूज करना है, तो एक एक ढक्कन दिन भर में 4 बार पीना है। कम से कम इसे लगातार 15 दिन तक आप यूज करेंगे तो बिल्कुल ही बच्चों की खांसी ठीक हो जाएगी। तो आशा करता हूँ कि मेरी दी गई जानकारी आप लोगों को बहुत ही अच्छी लगी हो। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।